देखो गाइस, ये है मेरा 7 कोर का 10 इंची सबवूफर। ये 200 वाट RMS में है, RMS जिसको पता है। और ये देखो चल कैसे रहा है, ये चल रहा है TPS 3116D2 से, जिसे हम खाली एक लैपटॉप के चार्जर से चला रहे हैं। 3 एम्पियर 19 वोल्टेज। और इसकी अब पावर देखना, चलाओ जरा।